Yo, honey sing. Yo. So Yo, honey sing. Yo. So तू इते वेख ही नहीं तू ऐसे और कर अपना सामने आ मुंडे हाल Yo. Hey bro, how are you? What's up, bro? Looking nice bro. अपनी भी बना ना इन्हें पॉज करके यो बेबी। हाँ जी, हम पचराटा शरीफ आए हैं और ये हम लिफ्ट में जा रहे हैं। तकी भाई का दिल धक धक कर रहा है। पीछे हमारे आ रहे हैं, पीछे हमारे आ रहे हैं 100 की है यार। आगे तुसी लुट लिया उसका 5000 रुपया उन्हें ले लिया। गवर्नमेंट लेते है। फ्रंट तो बना लो, व्यू बहुत ही है। हे क्यूट बेबी। यार मैं कैमरा भी कर सकते हैं, मैं व्यू लेना है। ये सामान लोड मजाक कर रहे हैं। कोई बात नहीं है यार, एंजॉय हो रहा है बस, और क्या हो रहा है। ये दौर चाहिए, ये बॉबी आ रहा है। बॉबी रेसली बोल बेलिया के आली 2000 रुपया पूरा होया ओ भाई। 2000 पूरा कर लिया बस, ठीक है भाई। 2000 रुपया लगा के कैसा फील कर रहे हैं आप? और भी चक्कर है, उधर भी जाना है। अच्छा बहुत गुड हो गया भाईजान, कल ही बादशाह बने हो। कोई बिल ही नहीं बना। हाय मेरा बनना भी कोई नहीं। पापा बाहर चलो, सोटी मारी उसका। पीछे लेगा व्यू नहीं ना, जाम हो जानी है। और चाचा जी अमेरिका का की हाल है? पाकिस्तान च रहते हो? ये पहाड़ की ब्यूटी है, बहुत प्यारी बकरियां हैं। ऐसे प्रिया का बकरी है।
ਜੀ ਫੁੱਲ ਟੌਪ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਗੇ Yes. ਤੇ ਵਾਪਸੀ ਤੇ ਬੈਠ ਜਾਂਦਾ ਸਾਹ ਹੀ ਸੁੱਕਣਾ कुछ भी नहीं होना यार पागल यार स्पीकर हो गया यार देखते रूम को बैठने आज इबादत रूबरू हो गई मैं रोड हलवा गया आज इबादत रूबरू हो गई हाँ जी की हाल है भाई आ रहे हैं इनके साथ कोई दोस्त नहीं बना तेरी जगह भाई आधे झुकी हुई है थोड़ी सी boys in there जो मांगी थी आज इबादत रूबरू हो गई जो मांगी थी जो मांगी थी उस दुआ से गुफ्तगू हो गई ता मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला तेरा शुक्रिया आदत रूबरू हो गई जो आज इबादत रूबरू हो गई जिन चक्कर मैं थल्ले ही वेख रहा मैं तेन भी वेख रहा कोई अब्बा तेरे दी कॉल आई बंदे दा ब्रांड बनना शायद अली भी आवे अली आ गया तू सेट में सब कुछ हुई तू पागल हो जाना बहुत थल्ले हुए हुए ओए बबलिंग ना करवाएं लिफ्ट मेरे पता कि महंगा खराब होगा आज तारीख क्या है मुझे यार तारीख और दिन बता दो यार आज का दिन और तारीख बता दो हेलो 4 या 5 तारीख ओ आंटी बैग जुआ कर थले बच्चे हां इन्हां दी की प्राइवेसी है यार ओह वेख अस्सलाम वालेकुम या अहलल कबूर बैठी है वे चाह बना रहे नहीं हां ओ जी देखो
ਜਿਹੜੀ ਜਵਾਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਹਰੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਖਤਰਨਾਕ ਹੋ ਗਈ ਸਾਰਾ ਠੰਡੇ थोड़ी अच्छा ये वो या पीछे वो देना वो है शायद पॉइंट उससे ऊपर भी अपना मैक्रो लेंस हाँ खामोश हो गया इधर आ इसी के साथ आज की मजदूरी यही खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार। मुझे नहीं पता मुझे 2 मिलियन लाइक्स चाहिए, कैसे ना कैसे करके मुझे चाहिए। इतना झिला मैं कभी नहीं होऊंगा अपनी पूरी जिंदगी में जितना इसमें झिला हूं। मुझे चाहिए ही चाहिए, तो लाइक मारो। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो। वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पैसों के पीछे भागना है। बाय।